फ्रेंड्स राधे राधे। तो कैसे आप सभी लोग, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और बड़े होंगे। तो हम भी बहुत अच्छे हैं और बड़े हैं। तो फ्रेंड्स सुबह के बज रहे हैं 10, तो आज बहुत ज़्यादा लेट होगा, बहुत ज़्यादा लेट होगा। तो आज हम सो के जागे ना 8 बजे सो के जागे ना। हाँ, प्रतीक के पापा आज घर में है और हर्षित अर्पित आज उठ गए हैं जल्दी नहीं फ्रेंड। आज हम देर में उठे तो हमको लग रहा है कि आज हर्षित अर्पित दोनों जने जल्दी उठे, और जल्दी ना उठे, बिल्कुल भी जल्दी नहीं उठे। आज हम बहुत लेट उठे। हाँ, बहुत लेट होगा। तो फ्रेंड दूध यहाँ शॉर्ट वीडियो बना दें। अब शॉर्ट वीडियो तो बन गए हैं। तो फ्रेंड ये रखा झुमका, और झुमका गिरा रे बरेली की बाजार में झुमका। वो झुमका ये देखो हमारा सिंदूर आ रहा है भाई। कहती ना आज गर्मी हो रही है, आज धूप बड़ी ज़्यादा है ना। ये देखो नहा के आगे, ये देखो नहा के आगे मेरे लल्ला। बोल राधे राधे। राधे राधे। कैसे हो? कैसे हो? हम तो बहुत अच्छे हैं। हम तो बहुत अच्छे हैं। आप कैसे हो? आप कैसे हो? अभी हम चाय नहीं पी। अभी हम चाय नहीं पीएंगे। हाँ, अब पीने जा रहे हैं। हाँ, पीने जा रहे हैं। तो फ्रेंड हम चाय गरम कर दे। करो दे। करो जाए। चाय गरम है। चलो तू पीछ रहा है ना, तू मुझे चाय पी। ये देख ढकेलू भैया, ढकेलू भैया, ढकेलू राधे राधे कर ढकेलू। राधे राधे टिकू, राधे राधे टिकू, टिकू राधे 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 सब नहीं ना राधे राधे बोले। तो फ्रेंड मेरे कन्हैया का पूजा उजा होगा, ठीक। तो अर्पित के पापा नहा रहे हैं और हम बच्चे तो नहा बहन है ना। तो चलो चाय वाय पी ले। तो फिर अर्पित पापा खाते हैं खाना बनाने का कि फरा बनाना है। तो उनका अर्पित पापा पसंद नहीं है। अब पसंद नहीं है तो ज़्यादा खाए नहीं, अब ज़्यादा खाए नहीं तो सवेरे भूख लग कर रात में आए समझो 2:30 बजे आए हैं बाजार से। और अर्पित के पापा अर्पित के बच्चा एक कहते लिखे हर चीज़ अर्पित सब नहीं किए, सब जाकर बीत गए हैं। तो हम तो पर खाए नहीं भैया। चलो चलो पानी रखो, पानी रखो, बहुत खांसी आ रही है आज मेरी। कन्हैया का मेरे देख के रूम से कन्हैया हमारी केला खा ली, तो बच्चे लोग खा पकड़ लो खा, तुलसी वाला खा दो ना। ले आप इधर से आ जाओ, लो। चलो फ्रेंड आज फिर बनाई खिचड़ी और कुछ नहीं, दही बनाई करिए ना। हेलो फ्रेंड, राधे राधे कहते हैं आप सब लोग। और हंसी तो पूछो। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे। अरे हाल है तो तुम तो ढील को लेकर आए हो का। फ्रेंड आज मंडी नहीं गए और नहा धो कब हो गए रेडी। अब बचका हुआ है 10, तो हम बच्चे खाना वाना चाय वाय पी के रेडी हो गए ना। खाना खा के समय आया तो बच्चे चाय पिए। आज मंडी खाने के वाला सोचा रखा बहुत ज़्यादा। ये पसीना है क्या? कुछ ना, वो तो चेहरा चमक रहा हो। चमक रहा अच्छे तो लग रहे हो। कैसी है बता, कैसी है हमारी दोनों जोड़ी है बता। तो बच्चा कमेंट करके बताए भैया। अच्छी है ना? हाँ बताओ। उठाओ फ्रेंडली उठाओ करके हम पहाड़ उठाओ पड़ते हैं। हम पहाड़ हैं हम कहाँ। उठाओ एक बार उठा दे, उठा दे। आता नहीं करो नहीं फ्रेंड, तो नहीं बताओ दे। अबे सौदा तो बड़ी बड़ी बोरियां उठा लिए हमको नहीं उठा पाओ। पैसा मम्मी देना। हाँ, हम धरक देना कि ढीले करो सुधर दो। चलो उठो अब खाना तुमका खाने का बनाए। तुमको इनका फरा नहीं अच्छे लागत है, तो अब तुम्हारी कहते का बनाने कुछ। हाँ कुछ नहीं कुछ का मतलब हमको पता है। दाल चलो अच्छा कुछ हमारी कर लो। ये इनके बड़ा तो कांटा लागा है पाए में हर चीज नहीं निकाल दे आवती है। ओ मंडी का करे तमाकू ठीक भी नहीं। हाँ तमाकू तो नहीं कोई बहुत ऊपर है। देखिए चलो ऐसे मैं तुम पूरा बंद नहीं ए कहां पर ये दे वीडियो में कैमरा दिखा रहा देख लियो। जो ऐसी है ये दे काटा ही मगा है। अरे नहीं है इनका चला नहीं पा रहा। टीका पकड़ के ऑपरेशन करी जाए। ठीक है ऑपरेशन करी जाए।
फ्रेंड फरा खा ली पिया ही फरा आलू के आगे नहीं फ्रेंड आलू के नहीं चना उड़द की दाल और चावल के आटे ठीक है देखा खा को आ जाओ बता दें पहले ही कल की शाम के रहे सवेरे बंदे खाओ 11 बजे वाला 9 बजे के लिए रात के 9 बजे के आएंगे अच्छे बड़े ये इनके चक्कर में ना हमारा मशीन हुआ मिक्सी बेकार हुई गई पता नहीं क्या हुई तो चल गया पता नहीं क्या चली नहीं गई के भी करिए तुम्हारा कहाँ है कहाँ है हाँ रैली नागी नहीं रही चुप नहीं रही तो बच्चे कहीं बात नहीं पर अच्छी बहुत है बढ़िया है अंदर तेरे को तीन करावे गए पता चलो हम पकड़ ऐसे पानी दे तारे में कुछ नहीं पता बुला रहा यहाँ तार चल गया। हाँ प्लेन तेरे को घूम के लाए प्लेन तेरे को घूम ये भी मत आओ प्लेन चल के बताओ तो चला तो फ्रेंड देखो कितनी ज़्यादा गर्मी हो रही बहुत ज़्यादा खांसी आ रही और लाइव तो हम बंद कर देना बज गया है 1:30 पसीना से हालत ख़राब हो रही अब जा रहे हैं 100 ये कहाँ का है यूरो जवा रोड कहाँ गिरा हो? क्या हो जहाँ से तैयार है कहाँ है यो ये को समारा करो बहुत दूर तक निकल जाते इतने बड़े हैं भांटा भर के घूमे जाती बड़ी दूर तक का निकल जाती हाँ फ्रेंड कले में हमारे सूजन आ गए सही बात तुलसी की माला कसा पड़ रहा है खांसी आज सवेरे तैयार है मम्मी हटो देख हटो और घूमत जाते पैसे हो गए मम पिया का हाँ। चलो फ्रेंड थोड़ी देर आराम कर जैसे गिरा वैसे 2 गिलास मांगे तो कर 2 गिलास गर्म पानी नमक पानी मिला के पी भर नो कोल्ड ड्रिंक नो फ्रिज का पानी ओके बिल्कुल नहीं अब तो कुछ भी हो फ्रेंड नींद नहीं आई सोए नहीं लाइट नहीं आई ना लाइट आई ना नींद आई तो अर्पित हर्षित वहाँ पढ़ रहे हैं पढ़ाई कर रहे हैं और हम जा रहे हैं सिलाई कर रहे हैं बर्तन पड़े हैं भाई युवराज की मम्मी के युवराज ने नहीं कह रहे का बनाए युवराज नहा रहे हैं अरे नहीं लाल अभी हमारी माइक से थोड़ी सी निकल गई है अरे नंगू मत आ इधर अरे नंगू मत आइयो ओए नंगू ओए नंगू ओए नंगू दूर तो रही है नहीं पागल है वीडियो बेकार हो जाएगा बारिश हो रही है फ्रेंड थोड़ी थोड़ी ओके ज़्यादा तो नहीं बस थोड़ी थोड़ी हो रही हाँ पढ़ाई कर लो लाला जल्दी जल्दी अर्पित के पापा बोल कर गए हैं तब पढ़ाई कर रहे हैं अगर हम बोलते तो नहीं करते बताओ इतनी वैल्यू है हमारी यहाँ कोई वैल्यू ना है फ्रेंड हमारी हाँ तो हम फ्रेंड थोड़ी हमारी मैक्सी उसिल गए हैं बखिया निकल गई तो वह सिले ना बारिश हो रही बूंदी पड़ रही बड़ी अच्छी प्यारी प्यारी से जाओ कबूतर तुम क्या कर जा कुछ भी करो मुझसे कोई मतलब नहीं तुम कुछ कर लो चाहे नहाओ चाहे धुलो चाहे घूमो चाहे खेलो कोई दिक्कत ना जितना हम बोलते हैं उतना ही खराब है हम जाओ पढ़ाई कर ले क्या कर रहा है ये काय को नोच रहा है क्या कर रहा है काट के बहा दे बरसे लाग वाह वेरी गुड अच्छा है मौसम बड़ा सुहाना है बड़ा अच्छा मौसम है बारिश आ रही देखो बारिश में रिमझिम मस्त रहो मस्ती में कान्हा की भक्ति में बरसाती में ढक खुश हो रहे नहीं मोबाइल नहीं खराब हुई तो खराब हो जाए कोई दिक्कत नहीं पर हमको अच्छा लगना चाहिए हम मस्ती कर ले बस खुद खटिया टूट जाए लगा तुम नहीं खटिया टूट जाए सही बात है अरे मस्त रहो मस्ती में कान्हा की भक्ति छुई नहीं का टूटी ना चलो तो बच्चे पढ़ाई करो हमारी मस्ती में तो बच्चे शामिल हो जरूरत ना है ठीक है हम अकेले ही खुश हैं तुम पापा के साथ फ़ोन करके पूछ लो तब मस्ती करो तुमको जो करना है पापा से फ़ोन करके पूछ लेना है तब भी मस्ती करना है हमको जो करना है घर के सारे काम निपटाते रहो हमारा ये काम है तुमको खाना बना के खिलाऊँ तुम्हारे कपड़े धुलूँ बस ये काम हमारा है बस हम अपना काम करते रहो ओके तो चलो फ्रेंड हम मस्ती कर ले थोड़ी देर और नहीं तो वीडियो मोबाइल में पानी घुस जाए बारिश का है कि बारिश हो रही बड़ी अच्छी सी प्यारी सी छोटी सी प्यारी सी आई कोई परी
तो हेलो गाइस, बन रहा है खाना। खाना बताए क्या बनना? क्या बनना? मिक्सी फ्रेंड नहीं, अरे मिक्सी बिगड़ गई तो बनी कहाँ? नो कोई, अरे दुकान पर ले जा, बड़ी वारंटी है, गारंटी है। अतिथि पापा तो कहते हैं तुम्हें लेके जाओ, बनवा के आओ। कहीं तुम्हें चिल्लावा करती है, ले लियो वो ले लियो। अब जाओ बनवा के लाओ। तो फ्रेंड बना देंगे चना की दाल में। टाटा कंपनी के मांगते रहा ना? नहीं, हम बजाज कंपनी की मांगते रहे, या बजाज या एलजी कंपनी की मांगते रहे। तो देखो जिंटू मंटू संटू लेके लगी है। अब दुकान वाले अपनी मर्जी करिए। जेंटू जंटू मंटू पता नहीं कहाँ है, जंटू है। और हमका चाहिए रहा है टाटा कंपनी, नहीं सॉरी टाटा नहीं, बजाज कंपनी की। बजाज हो या एलजी हो, मुझे ब्रांडेड कंपनी की चाहिए थी, लेकिन उसने दे दी ये लोकल। ये 6 महीने नहीं हुआ, इसका काम तमाम हो गया। तो बस हमारा बताया क्या हो जाएगी, अब बेकार हो गया। चलो तुम हमका टाटा कंपनी के बजाज कंपनी की दियो। तो फ्रेंड चना की दाल है, कद्दू दाल के। इसमें बताओ क्या क्या पड़ा है? दाल है चना की, और अमिया है कच्ची वाली, और टमाटर है, हल्दी मसाले, सारे सब्जी जो सब्जी में पड़ते ना मसाला, सारे मसाला है। और इधर फिर राज की अम्मा फ्रेंड बिस्कुट खा रहे मेरा भूख पड़े बिस्कुट खा रहे हैं, बजाज की अम्मा। बजाज ये मजाक बनाती है। नहीं फ्रेंड ने गलती नहीं करना, बजाज हम करना है। एक अपने बन युवराज की अम्मा नहीं, बजाज के अम्मा। बजाज की नहीं, युवराज की अम्मा बैठी। बिस्कुट खाना फ्रेंड लड़का तुम्हारे हम पंचे खा खा जाए हम। तुम पंचे खा दो, तुम खा के पंचे ना लगा के काय हम नहीं कहते। हम तो भैया खाए हमारा लड़का पैसा लेकिन अब हम ठंडा ना पियो ना, बिल्कुल नहीं। अरे ब्रांड ललचावा करती है। नहीं फ्रेंड अच्छा लच्चाई चाहता हूँ। अबे मगावा है ना। हाँ कोई दिक्कत ना, जिनको हम त्याग देते हैं, जिससे हम बहुत सोच रहे थे कि हम इसको ये चीज़ को ना खाऊंगी, ना देखूंगी, ना बोलूंगी, तो वो सोच लिया, जो सोचती है वो करती हूँ। ओके, मैंने ठान लिया है नहीं पीऊंगी, क्योंकि बड़ी ज़्यादा तकलीफ होती है, जो खांसी आती है। खांसी तो आती है। हाँ बता ला मीठी रस से भरी भरी राधा रानी ला। फ्रेंड रत्ता का की तुम्हारा दवा ना रहेगा, ये लिए ठंडा पे हम नहीं छोड़ती हैं। हाँ फ्रेंड यही लिए नहीं लावा ठंडा भी है। अर्पित पापा खा रहा है आज कि बोतल घर में ढेर लगी यार, ठंडा तो आपको दिन नहीं पिए। और बोतल देख ली फ्रेंड, कतनी सारी है, कतनी सारी बोतल हो जाता है। और ये बस फ्रिज में भरी, फ्रिज में बहुत ही सारी भरी। हाँ, और जो बाहर निकल गई उनसे कोई मतलब नहीं। फ्रेंड पेट में करके आ फ्रेंड खाए खाए मोटा रही। इतना ज़्यादा खा रहे हैं कि वो पेट बाहर आ रहा है, बड़ी जल्दी बाहर आ रहा है। मीठे रस से भरी भरी रानी लागे, महारानी लागे, मोनी करो करो यमुना जी को। युवराज हमारे जब छोड़ के रहा ना, तो तनी बड़े 6-7 मिनट रहा, बैठ लेते रहा, बस बैठ लेते रहा। और गाना बजानी है बढ़िया, बेड पर हंसी का बैठा दी और गाना बजाने बढ़िया डांस करते हैं। और युवराज हमारे कैसे देखने मुँह भैया देते हैं, बिस्तर भी जगह छोड़ रहे होते। ला खवा दिला ला खवा। तुम हमका जम लिखे तुम खवाओ ला। अरे ये देखो भर लिख लेना ला खाने अपनी चीज से तो यार तक हाँ ले वहाँ खाना खाइए। ठीक है, क्रीम खा ली तुमने बताई, तुम कहाँ जाओ तो फ्रेंड खाना बना ली ना।